না এটা আমি আমার যে বক্তব্যের মধ্যে দিয়ে প্রকাশ করেছি যে কালীতলা স্পোর্টিং ক্লাবের এই রক্তদান শিবির শুধু কালীতলা ক্লাব না এছাড়াও বহু জায়গায় আমাদের কামারহাটিতে রক্তদান শিবির হচ্ছে। আমাদের কামারহাটিটা একটা মিনি ভারতবর্ষ, এটাই বার্তা এই অঞ্চলের মানুষের কাছে আমরা দিতে চাই বারে, যে আমাদের যে আবহাওয়া এই বাংলা এবং ভারতবর্ষের দিকে প্রবাহিত হতে যাচ্ছে বিষাক্ত আবহাওয়া, এই বিষাক্ত আবহাওয়া থেকে মানুষকে উদ্ধার করার জন্য আমরা এই বার্তাই দেব রক্তদান শিবিরের মধ্য দিয়ে, যে মানুষের মধ্যে যে ভেদাভেদ, মানুষের মধ্যে যে একে অপরের প্রতি অবিশ্বাস, এই অবিশ্বাস কিন্তু তৈরি হয়েছে ধর্ম বর্ণ ভেদ করে। আমরা চাই রক্তদান শিবিরের মধ্যে দিয়ে এই বর্ণভেদ জাতিভেদ আমাদের যে ভেদাভেদ, এই ভেদাভেদগুলো আমরা সবাই একই দিনকে দিতে সম্মান, আমরা হিন্দু মুসলমান হিন্দু আমার ये अमन शांति का एक पैगाम है। हम लोग का इलाका जो है एक कम्बाइंड इलाका है, मिनी भारत है, यहाँ हर कास्ट के लोग रहते हैं, अमन शांति और सब लोग आपस में मिलजुल करके रहते हैं। और ये हम लोग का एक सबूत है कि हम लोग जो कालीतला के ग्राउंड में खड़े होकर आज आपके साथ बात कर रहे हैं, ये अमन शांति का पैगाम देने के लिए। यहाँ पर राजा अहमद हैं, वहीं पर प्रसाद चटर्जी हैं, वहीं पर राजीव जो हैं, वहीं पर अफजल हैं, वहीं पर आपके मास्टर साहब हैं, हेड मास्टर असलम साहब हैं, या बहुत सारे इलाके के लोग यहाँ पर मौजूद हैं। ये यही एक सबूत है जो इंसानियत का सबूत है, इखलाक मोहब्बत का सबूत है। ये हम लोगों का वार्ता जाएगा पूरे पश्चिम बंगाल में जाए, पूरे पूरे देश में जाएगा। ये हम लोग अमन शांति चाहते हैं और अमन शांति रहना चाहते हैं। यूं कहा जाए कि कमरहट्टी म्यूनिसपालिटी और पानीहट्टी म्यूनिसपालिटी का एक जंक्शन है जिसे संगम कहा जाता है। यहाँ आज ये शिविर चल रहा है जहाँ हिंदू मुस्लिम की एक एकता की एक तस्वीर देखने को मिलती है। सिर्फ हिंदू मुस्लिम नहीं बल्कि मुख्तलिफ पार्टीज के लोग एक साथ मिलकर ये शिविर कर रहे हैं। मकसद सिर्फ ये है कि लोगों को रक्त की जो कमी महसूस हो रही है उससे उस कमी को पूरा किया जाए। हम लोग का ये जो मार्च है बांग्ला है हमारे जो ये क्लाब कालीतला स्पोर्टिंग क्लाब 1960 साल जन्म हमारे 60 साल থেকে আমরা বিভিন্ন সামাজিক সমাজসেবামূলক কাজ করে আসছি। আমরা বহুবার রক্তদান শিবির করেছি। আমাদের এই মাঠ আজ 60 সাল থেকে আমরা খেলাধুলা করে আসছি। আমাদের শিশু সংগঠন ছিল, আমাদের বিভিন্ন প্রকার সামাজিক মানে দেশ যেমন ধরুন বৃক্ষর কর্মরণ রক্তদান শিবির কম্বল দান বিভিন্ন স্পোর্টস বিভিন্ন রকম ক্রীড়া প্রতিযোগিতা আমরা এই মাঠেই করে আসছি। আমাদের যে ক্লাবের বার্ষিক অনুষ্ঠান আমরা বিভিন্নভাবেই করেছি, কিন্তু বর্তমান পরিস্থিতিতে আমাদের এই মাঠের পরিবেশ অত্যন্ত নষ্ট হয়ে গেছে। আপনি সবই দেখতে পাচ্ছেন, আপনি একটু দেখালে বুঝতে পারবেন। তবুও আমরা চেষ্টা করি আমাদের এই অঞ্চলটাকে যাতে সমাজসেবা দিয়ে সমস্ত রকম আবর্জনা মুক্ত করে যাতে সমাজের উন্নয়ন হয় তার জন্য আমরা সরকার রকমভাবে চেষ্টা করছি এবং সবার কাছে আবেদন করছি যাতে আমাদের পাশে এসে দাঁড়িয়ে আমাদের এই যে দেখছেন মাঠের যে চারদিকে পরিবেশ এটা যদি মুক্ত করতে পারি তার জন্য সবার কাছে আমরা আবেদন রাখছি। আমরা আশা করি কেমন লাগছে আজকের এই রক্তদান শিবির এবং তোমার অংশগ্রহণটা করো তো সেটা বলছি। আমরা তো অংশগ্রহণ সব মেয়েরা মিলেই করেছি, সবাই মিলে সব খাটাখাটি করেছি করেছি। কেমন লাগছে আপনার? খুব ভালো লাগছে, আমাদের খুব আনন্দ হচ্ছে। কালকে আমাদের ক্যাপ প্রতিযোগিতা ছিল, খুব আনন্দ করেছি, আজকেও আনন্দ করছি। আপনি কি বার্তা দিতে চাইছেন যদি বলা হয় মানে ভারতবর্ষে? আমরা চাইছি মানুষ রোগমুক্ত হোক, সুস্থ থাকুক, সবাই ভালো থাকুক, সবাই একটা জীবন রক্তদান করে জীবন দান করুক, আমরা এটাই চাইছি। ধন্যবাদ। প্রতিক্রিয়া দেখিয়ে খুন আতিয়া টিম अपने आप में ही सबसे बड़ा एक सामाजिक काम है। और आज ये कमरहट्टी पानीहट्टी का ये बॉर्डर एरिया जिसको हम लोग कहते हैं उस जगह पे यहाँ पे ये जो यहाँ की आबादी तकरीबन तमाम धर्मों और अलग अलग भाषा सिर्फ हिंदी उर्दू बंगला ही नहीं दूसरे भाषा भाषी के लोग भी इस इलाके में बसते हैं। इस जगह पे खून अतिया कैंप जैसा प्रोग्राम यहाँ की संस्कृति हमारे जहाँ हिंदुस्तान की संस्कृति वही है, कालीतला का ये संस्कृति भी एक साथ मिलजुल कर रहने का और आपस में जो मेल मोहब्बत है एक दूसरे के त्यौहारों में दूसरे के तमाम कामों में जिस तरह से मेल मोहब्बत के साथ लोग रहते हैं इसको और मजबूत करने का ये काम करता है। आज पूरे हिंदुस्तान में आप देखिए
कि जिस तरह से लोगों को जो उनका जो जायज हकूक है उसको पूरा नहीं होने पर जब वो लोग अपने हक के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, तो यहाँ पे जो शासक हैं, जो लोग हुक्मरान हैं, वो लोग आम लोगों को, गरीबों को आपस में बांटने की कोशिश कर रहे हैं, धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर, भाषा के नाम पर और क्षेत्र के नाम पर। रक्तदान और ये जो खून हत्या कैंप है, इन तमाम विभाजनों, इन तमाम जो तकसीम की नीति है उसके खिलाफ एक मजबूत पिलर का काम करती है, लोगों को आपस में जोड़ती है। Okay, बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ी देर कबल अभी अफजल खान साहब ने जैसे बताया तो कि ये जो जहां हम लोग अभी खड़े हैं काली कलर कोटिंग क्लब, ये किसी के मैदान पर, मेरा बचपन यहाँ गुजरा है, पानी हट्टी जो म्यूनसिपलिटी है उस म्यूनसिपलिटी में अगर कोई स्लम एरिया का जो वार्ड है तो ये 7 नंबर वार्ड है, जहाँ के कभी काउंसलर राजा मधुआ करते थे, उनके हलिया है। तो यहाँ काली तला के आसपास आप जो देखेंगे ये एक तहाई ही गरीब बस्ती, आप जरा सा देखेंगे अगर कमरे के जरिया तो इससे गरीब बस्ती आपको नहीं मिलेगी। जैसे कमट्टी म्यूनसिपलिटी में 3 नंबर स्लम है, उसी तरह इस वार्ड में 7 नंबर जो आपको वार्ड है ये स्लम एरिया है, और ये बगल में जो 1 नंबर वार्ड है कमट्टी म्यूनसिपलिटी का, इसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, ईसाई भी हैं, तमिल भी हैं, तेलुगु भी हैं, सब लोग हैं। तो जहाँ इस तरह का वार्ड का ये कम्बिनेशन, ये कल्चर हो, ये जंक्चर हो, तो वहाँ की स्टेज पर आप देखेंगे ही ना कि एक अजीब गंगी जमनी तहजीब तो आपको मिलेगी। और फिर खून में कहीं ये नहीं है कि ये खून हिंदू का है, ये खून मुसलमान का है या किसी और का, खून एक इंसान का है जो इंसान के काम में आएगा। तो ये जो आज जो मिला हमको भी खुशी हुई, सियासी चीज़ अपनी जगह पर, लेकिन जहाँ तक समाजी बात है वो सबसे बड़ी चीज़ है, वो अपनी जगह। अच्छा, পৌলমী নাথের মাধ্যমে।